दोस्तों अजीज साथियों, अगर आपके गले में खराश रहती है या काली खांसी आपको है और आप परेशान हो, अच्छी अच्छी दवाई आप इस्तेमाल कर रहे हो लेकिन आपको फिर भी आराम नहीं मिल पा रहा, तो आपको मैं एक आयुर्वेदिक घरेलू उपाय बताने जा रहा हूँ। अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं तो आपको फायदा हो सकता है। एक पेड़ आता है काला बस्सा के नाम से, उसके पत्ते लेकर आप तवे पर जला ले, राख बना ले। और आपको करना क्या है, बस खालिस एक चम्मच शहद में थोड़ा सा काला बस्सा डालकर उसको सुबह शाम चाटना शुरू कर दे। इंशाअल्लाह अगर आप इसको तरीके से करते हैं तो आपको फ़ायदा हो सकता है। और दूसरा ये कि मैं फिर बताने जा रहा हूँ कि ये एक घरेलू उपाय है, इससे आदमी फ़ायदा उठा रहे हैं। आप भी तरतीब से खाएंगे तो आपको भी बहुत फ़ायदा होगा। आप किसी डॉक्टर या हकीम से भी सलाह ले सकते हैं।